हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्ज़ाम्स वैकेंसी में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड यूपीपीसीएल की ओर से एक लेटेस्ट अपडेट आई है। फ्रेंड्स, यूपीपीसीएल असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर एआरओ स्किल टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड रिलीज कर दी गई है। फ्रेंड्स, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक को ओपन करें। फ्रेंड्स, लिंक को ओपन करने पर आपके सामने इस तरह की पेज ओपन हो जाएगी। इस पेज को स्क्रॉल डाउन करने पर हम देखेंगे कि डाउनलोड स्किल टेस्ट एडमिट कार्ड सेक्शन बना हुआ है। यहाँ पे हमको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे अपना रोल नंबर देंगे और डेट ऑफ बर्थ देंगे। लॉगिन करके हम अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड किसी भी तरह का अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। Exams Vacancy Official Mobile App